ऐसा क्या होता है उल्लू में जो हर पंछी उससे डरता है? यहाँ तक कि खतरनाक बाज भी उल्लू से घबराता है। लेकिन ऐसा क्यों? दरअसल उल्लू वो शिकारी है जो रात में आसानी से देख सकता है और इसके उड़ने की आवाज़ भी नहीं होती है। तो उल्लू रात में तब शिकार करता है जब सारे पक्षी सो जाते हैं। इसी चीज़ का फ़ायदा उठाकर उल्लू उन पे हमला कर उनके अंडे खा जाता है और अंधेरा होने की वजह से पक्षी कुछ कर भी नहीं पाते। इसलिए उल्लू को काफ़ी खतरनाक शिकारी माना जाता है और सारे पक्षी इससे डरते हैं।